This is Jay sir, your English teacher. Today our topic is Wind, the second poem of your book part 1st. Before proceeding towards stanzas, I would like to describe about the poet and overall summary of this poem. Now, first proceeding towards its poet. Its poet name is Subramanya Bharati, and this poem translated from the Tamil by A.K. Ramanujan. Subramanya Bharati was born in 1882 and was died in 1921 is a great Tamil poet. सुब्रमण्य भारती जिनका जन्म 1882 में हुआ था और 1921 में उनकी डेथ हो गई थी, वो एक तमिल के महान पोएट माने जाते हैं. फेमस फॉर हिज पैट्रियटिज्म इन द प्री इंडिपेंडेंस एरा. जब देश आज़ाद नहीं हुआ था उस समय भी सुब्रमण्य भारती अपनी देशभक्ति के लिए लोगों के बीच में प्रसिद्ध थे. A.K. रामानुजन इज़ अ कन्नड़ एंड इंग्लिश पोएट. जो A.K. रामानुजन हैं वो कन्नड़ और इंग्लिश के फेमस पोएट हैं. वेल नोन फॉर हिज ट्रांसलेशन ऑफ क्लासिकल एंड मॉडर्न पोएट्री. A.K. रामानुजन अपनी शास्त्रीय और आधुनिक कविताओं के लिए जाने जाते हैं. नाउ द ओवरऑल जिस्ट ऑफ दिस पोएम. In this poem, the poet describes about the destructive and constructive power of wind and how we can make friendship with it by making ourselves strong. इस पोएम में पोएट की जो बात विंड से होती है उसके माध्यम से हमें ये पता चलता है, पोएट हम लोगों को ये बताता है कि विंड जो है वो डिस्ट्रक्टिव भी है, मतलब विनाशकारी भी है, और कंस्ट्रक्टिव भी है, मतलब हम उसके साथ दोस्ती भी कर सकते हैं. ये हम लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से विंड का सामना करना चाहते हैं. अगर हम लोग अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, अपने आप को मजबूत बनाते हैं, तब हवा के साथ हमारी दोस्ती हो सकती है. और अगर हम अपने आप को कमज़ोर बनाते हैं और हमारे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, तब हवा हम लोगों का विनाश कर देती है. इन नेक्स्ट पार्ट वी विल लर्न अबाउट द एक्सप्लेनेशन, अबाउट द लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस पोएम. थैंक यू.